हे गाइस, स्वागत है फिर से हमारे एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपके पास Vivo X200 मोबाइल है और आप उसमें रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो किस प्रकार करेंगे। रिंगटोन चेंज करने के लिए सबसे पहले अपने सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं। देखिए यहाँ पे साउंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिला है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप सबसे नीचे जाने के बाद देखिए यहाँ पे फ़ोन रिंगटोन का ऑप्शन मिला है। इस पे जाने के बाद देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ बहुत सारी रिंगटोन्स आपको दिखाई पड़ रही हैं। जिस भी रिंगटोन को आप लगाना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए और जो भी आपको पसंद हो वो यहाँ से लगा सकते हैं। देखिए दोस्तों, हम यहाँ से लगा रहे हैं। उसके बाद आपके मोबाइल में रिंगटोन लग जाएगी। तो दोस्तों, आप भी अपने मोबाइल में रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो इसी प्रकार लगा सकते हैं।